नमस्कार, स्टडी चाइल्ड में आपका स्वागत है। मैं अमन बरनवाल। आज हम जानेंगे जानवरों का नाम। जानवरों को हिंदी में और अंग्रेजी में क्या कहते हैं, तो आइए शुरू करते हैं। लॉयन, लॉयन मीन्स शेर। कंगारू, कंगारू मीन्स कंगारू। एलिफेंट, एलिफेंट मीन्स हाथी। डॉग, डॉग मीन्स कुत्ता। कैट, कैट मीन्स बिल्ली। पिग, पिग मीन्स सुअर। टाइगर, टाइगर मीन्स बाघ। काऊ, काऊ मीन्स गाय। जिराफ, जिराफ मीन्स जिराफ। कैमल, कैमल मीन्स ऊंट। मंकी, मंकी मीन्स बंदर। बियर, बियर मीन्स भालू। हॉर्स, हॉर्स मीन्स घोड़ा। पांडा, पांडा मीन्स पांडा। राइनोसेरस, राइनोसेरस मीन्स गैंडा। रैबिट, रैबिट मीन्स खरगोश। स्क्वेरल, स्क्वेरल मीन्स गिलहरी। सीप, सीप मीन्स भेड़। डियर, डियर मीन्स हिरन। जेब्रा, जेब्रा मीन्स जेब्रा। Thank you for watching this video. Please like, please subscribe. इस तरह की और भी वीडियो देखने के लिए आप देखते रहिए स्टडी चाइल्ड। थैंक यू फॉर वॉचिंग।